गाँव राखी शाहपुर में जबरदस्त गलियां बारिश में तमाम हो रही है पानी में, आप देख सकते हो। वीडियो बनाओ अभी। हाँ कर दी वायरल है, कर दी के चलो देख लो भाई, देख लो भाई गाँव राखी शाहपुर में गलियों में भी मेरा जले जल है। 8 घंटे लगातार कंटिन्यू बारिश चल रही है। किचनों वाला काम कर दिया है भैया। बस इतनी देर तो लाए मिलते। देख लो भाई बालक गलियों में कितना नज़ारा ले रहे हैं, नहाने लग रहे हैं। मौका फोन ले वह बालक कितने मजा ले रहे गलियों में। हाँ घर आगे निकल ले भाई जमड़ी हटके एक बारी और है, एक बार और मारनू है। ले भाई लगातार झमाझम बारिश गाँव राखी शाहपुर में गली जोड़ एक कर दिए भाई।